शॉर्ट व्लॉग दिन नंबर 1। लेट्स गो। हे गाइस, बाइक स्टार्ट की और हम निकल पड़े अपनी मंजिल को विद माय फ्रेंड। वैसे सुबह की अपनी ही वाइब होती है देखा जाए तो, और साथ ही टोपी गिरने की रिकवरी भी साथ ही होती है। यहाँ से हम अनारकली से होते हुए हम जा रहे हैं अंदरून की तरफ, और अंदरून में एंटर होते साथ ही हमको देखने को मिला जी का जलवा। और जैदे को दूर से सलाम कहते हुए हम चल पड़े वापस। नाश्ता पैक करवाया, हलवा पूरी, और साथ में थोड़े से ये शॉट्स देखकर हम चल पड़े तारी लस्सी के पास, जहाँ पर भी रश था। लेकिन यहाँ पर तारी साहब बात सुन नहीं रहे थे, तो बड़ी मुश्किल से तारी साहब की थोड़ी मेहनत समाजत करके हमने लस्सी चाय पी। और लस्सी का जवाब ये था कि लस्सी बस ठीक थी। बहुत मेहनत के बाद लस्सी पीने की अपनी चाह है। सी यू सून, बाय।